الله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا أبي القاسم محمد وعلى أهل بيت الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا أما بعد فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ألا وعلي من نور واحد صلوات بحنا محمد عزیزو میرا ذہن مفلس کی جیب کی طرح خالی ہے اور وظیفہ ہے فریضہ ہے جس کی ادائیگی کے لیے آپ حضرات کی محبتوں اور آپ کے خلوص سے استفادہ کرتے ہوئے بے جا حاضر ہو رہا ہوں لیکن اب کیا کروں ان تاریخوں میں گھر میں بھی نہیں بیٹھا جاتا اور بہرحال کچھ نہ کچھ نقش بیان سے کام لوں گا اور چند فقرے مصائب کے ہوں گے تاکہ آپ کی آنکھوں سے تمنائے سیدہ آنسو بن کے نمودار ہو آپ کو مجھ پر ہنسنا ہے ہنس لیجیے آپ کو میرا مذاق اڑانا ہے اڑا لیجیے ان شاء اللہ میری دعا ہے کہ آپ حضرات 92-93 برس کے ہو جائیے تو پھر آپ کے پرپوتے پر نواسے آپ لوگوں کو اسی طرح ہنسیں مسکرائیں جیسے میں اپنے اوپر ہنسنے کی آپ کو دعوت دے رہا ہوں ابھی آپ لوگوں کسی کی سمجھ میں نہیں آتا میری بھی سمجھ میں نہیں آتا تھا لیکن یہ کہ جب بڑھاپا آدمی کو جکڑتا ہے اور پیرانہ سالی انسان پر مسلط ہوتی ہے تو پھر یہ ہوتا ہے کہ انسان کی زندگی میں تین حصے ہوتے ہیں ایک حصہ ہوتا ہے والدین کی خدمت دوسرا حصہ ہوتا ہے اولاد کی تربیت تیسرا حصہ ہوتا ہے جب اولاد ماں باپ کی تربیت کر رہی ہوتی ہے تو میں اس عہد میں آ گیا ہوں کہ اب بدست زندہ ہوں اور مردہ بھی نہیں ہوں لیکن خدا نہ کرے کوئی مہلک مرض نہیں ہے کوئی موذی مرض نہیں ہے کوئی متعدی مرض نہیں ہے کہ میں آپ کے قریب جاتے ہوئے ڈروں کہ خدا نہ کرے وہ انفیکشن آپ کو ہو جائے گا انفیکشن ہے محبت اہل بیت کی بیماری ہے اور اس بیماری میں خدا آپ سب کو بچپن سے مبتلا رکھے ہوئے ہم کو بھی بچپن میں دیکھیے شفا وہ چاہتے ہیں کہ جو شفا یاب ہو کے شفا خانہ حسینی سے دور جانا چاہیے ہم تو چاہتے ہیں کہ ہم بیمار عشق علی رہیں بیمار عشق حسین رہیں تاکہ بیمار عشق رسول ہو سکے اور بیمار عشق رسول ہوں تاکہ بیمار عشق خدا ہو سکے ہم تدریج کے ساتھ ارتقا چاہتے ہیں الوہیت میں ڈائریکٹ نہیں پھاننا چاہتے الوہیت میں جو ڈائریکٹ پھانتے ہیں وہ اللہ کا ہاتھ نظر آنے لگتا ہے اللہ کا پیر نظر آنے لگتا ہے اللہ کی ناک نظر آنے لگتی ہے اللہ کے کان نظر آنے لگتے ہیں تو ہم ان ذریعوں سے جاتے ہیں کہ اس میں جو بولے وہ لسان اللہ لگے جو جاگے وہ نفس اللہ لگے جو آنکھیں بند کرے تو عین اللہ لگے اور جس کا چہرہ ایسا ہو کہ جو دیکھے وہ وجہ اللہ مان کے کہے کرم اللہ وجہ کل میں نے ایک عنوان منایا تھا کہ رسول نے فرمایا کہ میں علی دونوں ایک نور سے آئے ہیں ہمارے سامنے نظام جسم کے ذریعے خلق ہوئے ہیں نور کے ذریعے یہ نور ہے کیا نور ہے کیا نور ہے کیا ہم سمجھتے ہیں سورج کی روشنی نور ہے یہ جو لائٹ آ رہی ہے یہ نور ہے کرنٹ نور ہے اصل میں جو چیز ہم دیکھ لیتے ہیں ہم سمجھتے ہیں بس یہی سب کچھ ہے ہم آپ اتنی صلاحیت ہی نہیں رکھتے کہ نور کو سمجھ سکیں جیسے ہم گومتی کے کنارے رہنے والے سمندروں کے اندر کیا کیا ہے یہ ہم گومتی کی لہریں دیکھ کے نہیں سمجھ سکتے اور ہم بہت ترقی کر جاتے ہیں ہمیں اپنے اسرو پر ناز ہے کل ہم
थोड़ा सा नाकाम हुए, हमेशा के लिए नहीं हुए। चांद के ऊपर पहुंचने से 69 सेकंड पहले हम फेल हो गए। क्यों? क्योंकि हम इंसान हैं, हम न चांद के खालिक हैं न जमीन के, वो कोई और ही है जो आंखें बंद के करके आसमानों के रास्ते जमीन से ज्यादा बता देता है। और हमें अपने साइंसी इदारों के ऊपर फख्र है, हमें अपने पूरे निज़ाम पर फख्र है। उसकी वजह यह है कि हम हिंदुस्तानी शिया हैं, हम किसी इस्लामी मुल्क के बाशिंदे नहीं हैं जहां हमारी सोच को घुटन का शिकार बनाया जाए। हम अपनी बात सोच सकते हैं, अपनी बात कह सकते हैं, अपनी बात सुन सकते हैं, और हमें किसी की खुशामद की ज़रूरत नहीं है। ना हमें मोदी की खुशामद की ज़रूरत है, ना योगी की खुशामद की ज़रूरत। इसरो पर हमें फख्र है, क्योंकि साइंसदान हैं, जहाँ इल्म है, जहाँ तालीम है, जहाँ इजादात हैं, वहाँ हम फख्र करेंगे। यूनिवर्सिटियों पर फख्र करेंगे, अपने कॉलेजों पर फख्र करेंगे, अपने स्कूलों पर फख्र करेंगे, अपने दीनी मदारिस के निज़ाम पर फख्र करेंगे, जो इंसान को अल्लाह से, रसूल से, इमामों से, या जो जिस मज़हब का है उसको उस मज़हब से करीब करता है। देखिए, मज़हब वो लगाम है कि जो दरिंदे को हैवान नातिक बनाती है, और मज़हब के बग़ैर ज़िंदगी बिल्कुल बेताल्लुक़ है। आप कोई किसी मज़हब पर है, हम अपने मज़हब की बात कर रहे हैं। हमारा मकसद किसी का दिल दुखाना नहीं है। 300 करोड़ देवी देवता हैं हिंदुओं के, अगर वो उनको ना माने तो हिंदू ना रहें। हमारा एक खुदा है, अगर हम ना माने तो हम मुसलमान ना रहें। मुसलमानों के 4 खलीफे हैं, उनको ना माने तो जहन्नम में चले जाएं। हमारा एक अली है, हम ना माने तो हम चले। सी बात पर रुक गए भाई। देखिए, जो जिसको मान रहा है, मैं चाहता हूँ उसी को माने। आप शिया अपनी औकात में रहिए। आप 12 को मानते हैं, 14 को मानते हैं, कुरान को अल्लाह की किताब मानते हैं, नहजुल बलागा के फरमूदात को आईने जिंदगी मानते हैं, सहीफ़ सज्जादिया के कलमात को दस्तूर हयात मानते हैं, मुसल्ले को फर्श अज़ा से मिला के बिछाते हैं, रोजे को आशूर की इबादत से मिला देती है, मजलिस में तबर्रुक तकसीम होने को खुम्स ज़कात के उससे सखावत से मिला देती है, रिस्क और रज़ाक के जरिए वसीला हुसैन हासिल करती है। अल्लाह रिस्क लेता है भैया, किसके दरवाजे पर अल्लाह गया रोटियां लिए हुए, आलू का भरता लिए हुए? किसके दरवाजे पर गया अल्लाह सैंडविच लिए हुए? किसके दरवाजे पर गया अल्लाह उबले हुए अंडे लिए हुए? अल्लाह रोटी देता है जी, खामखां अल्लाह रोटी देता है। अल्लाह ने रोटी का जरिया भी बनाया, पहले ज़मीन से कहता है उगाओ, फिर किसान से कहता है काटो। ये हाय हाय में क्या कह रहे हैं, नाजुक सी बातें हैं। ज़मीन से कहता है उगा, ज़मीन कुव्वत नमू से उगाती है, फिर किसान से कहता है काटो, अगर काटा ना जाए तो उगा हुआ बेकार है। मैं कुछ कह गया? आप नहीं समझे, और मैंने आपको समझाने की कहा भी नहीं था। जो उगता है वो कटने के लिए उगता है, फिर उसमें जो असल अनाज होता है उसको छान फटक के पका के खाना इंसान का काम है, और जो उसका बचा हुआ होता है उसके 2 मसरफ हैं, ये तो जानवर खा जाए या जला दिया जाए। तो इब्तदाई मरहले 3 हुए, पहला उगना,
दूसरा कटना तीसरे मसले में छान भटक करके अलग करना चौथे मसले में इंसान के काम आना। चलिए धान की फसल तैयार है, चल के खेतों में बिरयानी खाई जाए। आप कहेंगे वाकई पागल हो गया, ये बुढ़ा सठिया गया है, मैं धान की वहाँ जाके बिरयानी कैसे खाएंगे, क्या धान चबाएं? जिसने हमको बंदर समझ लिया है, घोड़ा समझ लिया है, गधा समझ लिया है, ऊंट समझ लिया है, अच्छा तो चलिए ठीक है, वो गाने दीजिए, जब किसान काटेगा तो खा लेंगे। क्या कैसे खा लेंगे भाई, किसान का काम काट के बेच देने लगे, वो छान पटो वो भी निकाला जाएगा सोच। तो तीन मरहलों से जब गुजरेगा उसके बाद भी आपको एक माँ की ज़रूरत है, एक औरत, खा वो माँ हो, खा वो बहन हो, खा वो बेटी हो, खा वो जौजा हो, तो वो पकाई और उसकी निगरानी में पक्के। जब आपके सामने रिस्क आता है तो कितनी बदली हुई शक्लों में आता है, आज पर तपता भी है, और उसके बाद फिर आपको खाने का मौका मिलता है। उसमें भी क्या नखरे होते हैं, नमक तेज़ हो गया, हल्दी भुनी नहीं ठीक से, देखिए ये है कि नहीं है, ये हर घर का मसला है। मालूम होता है कि जैसे मालिक बने हुए हैं, और शरीयत क्या कह रही है कि बीवी को पक्का पकाया खाना खिलाओ, सिला सिलाया कपड़ा पहनाओ। ये जो बीवी से तुम अपने कपड़े धुलवा रहे हो ये बीवी का काम नहीं है, जौजा के हकूक़ बताए, माँ बाप के हकूक़ बताए। और देखिए माँ का हक़ ये याद रखिएगा मेरे बच्चों, में इसी मुझे आप ही लोग मिल जाते हैं फर्जियादा के ऊपर, और कहाँ जाऊँ, किससे कहाँ बात करूँ, कहाँ मुलाकात। लेकिन एक बात याद रखिएगा कि जो अपनी माँ का ना हुआ वो किसी का हो नहीं सकता, ये समझ लीजिए। और एक बात समझ लीजिए, अगर आपकी माँ राज़ी नहीं है कि आप सुबह की नमाज़ जाके मस्जिद में पढ़ें तो आप घर में पढ़ लीजिए, क्योंकि माँ का दिल तोड़ के अगर आप नमाज़ पढ़ेंगे तो अल्लाह आपकी नमाज़ कबूल नहीं करेगा। आप मॉर्निंग वॉक पर जाते हैं, जॉगिंग के लिए जाते हैं, 5 किलोमीटर दौड़ के आते हैं, आपकी माँ का दिल लड़कता है कि सुबह का सन्नाटा है, तेज़ी से ट्रक चल रहे हैं, कारें चल रही हैं, मेरा बच्चा चोट ना खा जाए। जिसको मोहब्बत होगी उसे बुरे ख्याल आएंगे, वो बुराई से बचाना चाहेगा। तो जिसकी एक माँ होती है वो तो ज़िंदगी भर उसके बारे में बुरा सोचती है और अच्छा करती है, और जिनके 12 नजात देने वाले हों हम बुराई की तरफ कैसे जाएं? हमें कभी एक इमाम रोक रहा है, कभी दूसरा इमाम रोक रहा है, कभी तीसरा, कभी चौथा, कभी पांचवा। अब हम ये कह देते हैं कि भाई क्या करें, बहुत परेशान थे, दिमाग काम नहीं कर रहा था और दिल भी बहुत भरा हुआ था, बहुत गमजदा थे, तो हमसे वाजिब नहीं अदा हो पाया। उन्होंने गमों के हुजूम में वाजिबात और मुस्तहबात अदा किए, और इसलिए नहीं कि हम भी उनके ऐसे हो जाएं, उनके ऐसे नहीं हो सकते, लेकिन उनके जैसे बनने की कोशिश में हम मुसलमान सलमान हो जाएं तो बड़ी बात है, हम मुस्लिम अबूजर हो जाएं तो बड़ी बात है, हम मुस्लिम अम्मार हो जाएं तो बड़ी बात है। वो हमें समझा रहे हैं, हमें सिखा रहे हैं, उसके बाद भी अगर हम नहीं समझते, हम नहीं सीखते, तो फिर हमसे ज़्यादा कोई माफ़ कीजिएगा बदकिस्मत कोई नहीं है। जिनके पास नहीं है समझाने वाले वो बेचारे अपने तरीक़े से समझाते हैं, जिनके यहाँ मुजज़े नहीं हों मुजज़े ईजाद करते हैं, जिनके यहाँ निज़ाम कुदरत में खलल अंदाज होने की सलाहियत नहीं है वो खलल डलवाते हैं। लेकिन जहाँ सब कुछ मौजूद है, देखिए आप उन रईसों में हैं जिनको सब कुछ है आपके पास, अब आपके इस्तेमाल न करने की सलाहियत आप पर हावी हुई जा रही है। आपसे मुराद आप जो सामने बैठे हो नहीं है, जो मजलिस में आते ही नहीं मारे बुखरातियत के, आप तो आए इसीलिए, वरना इतनी गर्मी में कौन किसकी बात सुनने के लिए 10 मिनट रुकाए मियाँ। हर आदमी की अपनी निजी ज़िंदगी है, उसके अपने भी बच्चे हैं, उसके अपने माँ बाप हैं, उसका अपना घर है, उसको अपने 10 काम हैं, वो काम नहीं है तो बेकारी का भी एक काम है, आदमी आराम कर रहा है
ये तो मोबाइल लिए अपने मालूम नहीं क्या घुटुट घुटुट किया करते हैं सब। ये मैं तो ये सब चीज़ें सीखने की कोशिश ही नहीं की, क्योंकि मैं अपने किताब का आदमी हूँ, सड़ी गड़ी उर्दू की दो चार किताबें चार सत्रें पढ़ लेता हूँ, उसमें मुझे सुकून मिलता है। मैं ये लैपटॉप और कंटाप और हाँ झापड़ इन चक्करों में नहीं पढ़ता। आप लोग नए ज़माने के हैं, आपको सब मुबारक हो, ये सब आप ही के लिए बनाए। अब हम लोग पुराने लोग हैं, क्या कीजिएगा हमको, हमारे इस्लाह करके। अब रूमी गेट में आप पट तो लगा नहीं पाएंगे, वो जैसा है उसको वहीं से वो उसको मेंटेन रखिए। बस ये कहना चाह रहा हूँ कि हम पुराने लोग हैं, बस जैसे हैं वैसे रहने दीजिए हमें। आप नए लोग हैं, आपकी जिम्मेदारियाँ हमसे ज़्यादा हैं, क्योंकि हम नावाकफियत के हद के लोग हैं, आप वाकफियत के हद के लोग हैं। आपके यहाँ जहालत का मफहूम बदल गया है। अब आपके यहाँ जहालत की दो किस्में हैं, एक ये कि जिन्होंने कोर्स पढ़ा है और डिग्री ली है, कोई जिन्होंने कोर्स नहीं पढ़ा है और डिग्री नहीं ली, जानते सब हैं। जो उस्ताद के ज़रिए जानते हैं वो सही जानते हैं, जो अपने ज़रिए जानते हैं वो कभी कभी गलत नतीजे निकाल लेते हैं। तो ये तो आज की बात नहीं, अहदे रसूल में भी हुआ, जिन्होंने रसूल से सीखा वो सही रहे, जो बगलत खुद हो गए वो गलत हो गए। जिन्होंने कहा किताब काफ़ी है वो ऐसा बहके कि कहीं रुके ही नहीं, और जिसने किताब और इतरत दोनों का साथ कबूल किया, उसने किताब में पढ़ा अली को देखा, किताब में पढ़ा ख़वातीन ने सय्यदा को देखा, किताब में पढ़ा इमाम हसन को देखा, किताब में पढ़ा इमाम हुसैन को देखा। अब देखिए, अब आप दूर से आ रहे हैं, फांदते नाकते किसकी गोद में बैठिएगा मियाँ, इस बुढ़ापे में आप नौजवान हैं, अब आपको कौन गोद लेगा, वो भी आप ही के सुन का कोई, किसी बुढ़े की गोद में जाके बैठ जाइए जी। जब देर से आए तो बाहर रुक जाइए, पूरी मजलिस डिस्टर्ब कर रहे हैं हमारे बुखरातियत को। देखिए मैं आप लोगों को जिस तरह टोकता हूँ, कोई और टोके तो आप उसको पीट पीट के बराबर भुगता बना दीजिए, उसका नंबर से उठा। मैं चूँकि बुढ़ापे में फ़ायदा उठा रहा हूँ अपने बुढ़ापे का, अगर मैं आपको नहीं टोकूँगा तो आप कौन सा आएगा आपको टोकने के लिए। इतने बचपन में कह देता हूँ, मेरी बात को थोड़ी देर के लिए बुरा लगता है, फिर कैसे जाना, कहते आ रहे हैं बड़े नहीं, चलो कह दिया गया जी। मैं आपको क्या सिखा रहा हूँ, जो मुझे सिखाया गया वही आपको सिखा रहा हूँ। अगर मैं आपसे ये कह रहा हूँ कि नमाज शुरू हो गई, क़िबले के रुख पहुँच जाइए, या आप देर से मस्जिद में आए तो अब आप जहाँ से आपको इत्तिसाल मिल रहा है वहीं से शदी के जमात हो जाएगी, ये क्या कि सबों को चीरते हुए पहली सब में घुसने की कोशिश कर रहे हैं। मैं तो आपको यानी ये जो अंडर 20 बच्चे हैं टीनेजर्स, इनको मैं बेतहाशा कह लेता हूँ। अच्छा इसलिए कह लेता हूँ कि आज तक किसी ने खफा होकर मुझे दो चार हाथ नहीं मारे, और ना अगर पीट दिया होता तो मैं आवाज़ ना निकलती मेरी। तो ये भी सुन लीजिए, मौलवी जब पिट जाता है तो बहुत सुधर जाता है, मैंने कुछ पिटे हुए देखे हैं और हमेशा से देखे हैं। देखिए पहला मौलवी तो अबू जहल था, जिसके तमाचा पड़ा था कैदे से, आया था असलाम के कदमों की खाक लगाने ऐनुल्लाह की आंखों में, सदा हुआ जानवर था, ये ना समझ पाया कि अशरफ अशरफुल मखलूकात के शरफ के आखिरी महले के नूर के दोस्त से हिस्से तक जा रहा है। अली ने अपना कमाल नहीं दिखाया, अली ने नबूवत की अजमत और नूर रसूल की अजमत बताई कि मैं नूर रसूल से हूँ, मैं नूर रसूल से हूँ, तो मैं मुवाहिद बिज़ात हूँ। अब आप मुलाहिज़ा फरमाइए कि एक नूर जिसने खल्क किया, एक नूर जो खल्क हो गया, एक नूर बनाने वाला, एक नूर बनने वाला, एक पैदा करने वाला, एक पैदा होने वाला, एक ईजाद करने वाला, एक वजूद में आने वाला। उस नूर के 14 हिस्से हुए, आलम अनवार में इबादतें हुई, ये सब सुना हुआ है आपको, कोई नई बात तो मेरे पास है ही नहीं कहने के लिए, जो नई कहते हैं वो जहन्नम में चले जाते हैं, नई तो कहने ही नहीं है, सब पुराने आमोखते हैं, जो मुहर्रम आता है तो दोहरा लेते हैं,
सफर का महीना आता है तो कुछ चीज़ें दोहरा लेती हैं, रबी अव्वल का महीना आता है तो कुछ चीज़ें दोहरा लेती हैं, आठवीं रबी अव्वल तक तवल्ला दोहराती हैं, बाकी आइंदा। और यही है तरीका। अब देखिए असल में कस्सा ये है कि उसने खल्क तो कर दिया और खल्क होने वाले खल्क भी हो गए। उसने कहा कुंतो कंजन मख्फिया, में एक छिपा हुआ खजाना था, मैंने चाहा कि अपने को पहचानवाऊँ, तो कमाल खल्लाकियत और कमाल रुबूबियत और कमाल उलूहियत है, कमाल कुदरत है जो अपने को पहचानवा चाह रहा है, तो पहचानने वाले भी उसके मेयार के होना चाहिए। बात समझ रहे हैं? हर बज़्म में हर एक बैठ भी नहीं सकता, जिसकी महफिल है उस महफिल में बैठने वाले भी उसके मेयार के होना चाहिए, उन्हें तहजीब मालूम हो, उन्हें तबीज़ मालूम हो, उन्हें आदाब मालूम हो, फिर उनका पसीना नबूवत बन सके, उनका पसीना रिसालत बन सके, उनका पसीना मलकूयत बन सके, वो जहाँ पर चाहें तौरात नाजिल हो जाए, जहाँ पर चाहें ज़बूर नाजिल हो जाए, जहाँ पर चाहें इंजील नाजिल हो जाए, जब वो चुप हों तो कुरान बन जाएं, बोलें तो मोहम्मद आले मोहम्मद कहलाएं। अब इस बात के ऊपर खफा होने की क्या ज़रूरत है कि हम लोगों के अकीदे यही हैं, हम लोग गलत हैं, हम कब कह रहे हैं हम सही हैं, खुदा आपको सही रखे, लेकिन हम गलत हैं दुनिया में कहीं हमको, क्योंकि हम इतने गलत हैं, अपना सीना पीटने वाले, अपना सिर पीटने वाले, अपना खून बहाने वाले, कि आज दुनिया में मुसलमान से ज़्यादा बदनाम कोई नहीं है। सुन लीजिए, मुसलमान और दहशतगर्दी दोनों एक दूसरे में इतना दाखिल है जैसे आटा और नमक, अलग नहीं किया जा सकता। लेकिन अगर कोई अलग है तो ये मातमदार और ये आज़ादार है, क्योंकि देखिए हाथ तो सबके उठते हैं। तिहत्तर फिरते हैं मुसलमानों पर, 73 फिरते हैं, हाथ सबके उठते हैं, सबका हाथ 72 का हाथ दूसरों की तरफ बढ़ता है, हमारा वापस हमारे सीने की तरफ आता है। बात बहुत छोटी सी है मगर गौर कीजिएगा, दूसरों का हाथ बढ़ता है दूसरों के जिस्म की तरफ, हमारा हाथ बढ़ता है हमारे जिस्म की तरफ, हम कभी जालू पीट रहे हैं, कभी सीना पीट रहे हैं, कभी सर सुकून बहा दें, कभी पीठ सुकून बहा, तो हाथ के उठने बना चाहिए, हाथ उठ के किधर जा रहा है? अगर जुल्म की तरफ जा रहा है तो दहशतगर्दी का हाथ है, आतंक का हाथ है, टेररिज्म का हाथ है, और अगर अपनी तरफ जा रहा है तो ये मजलूमी की ताइद का हाथ है। मजलूमी की ताइद आपको बेज़र्र बनाती है, तो आप कल भी बेज़र्र थे, आज भी बेज़र्र हैं, आइंदा भी बेज़र्र रहिए। बेज़र्र आदमी की खसूसियत ये होती है कि कानून का एहतराम करता है। अभी मैं निकल रहा था इनके अब्बास नासिर सईद के पास, एक फ़ोन आया एक साहब का, और मैंने कहा क्या बात है क्या कह रहे हैं, तो ये हंसने लगे, कहने वो कह रहे हैं कि बच्चे चोरी हो रहे हैं, मेंबर से दुआ करवा दीजिए। उन्होंने कहा कि ये प्रशासन का काम है, एडमिनिस्ट्रेशन का, ना कोई बच्चा चोरी हो रहा है, ना कोई भैया चोरी हो रहा है, ना कोई भांजा चोरी हो, ना कोई चचा, ना कोई भतीजा, अफवाह चलिए, ये चोटियाँ कट रही थी एक ज़माने में, मुंह रुचवा था हर एक कहता था हमने देखा है, और जिसने देख लिया वो खुशी में ना रहेगा, वो देखेगा क्या बताएगा क्या। अब ये बच्चा चोरी की चलिए मॉब लंचिंग, और ये घेर लिया आप पीट दिया, अगर आपके सामने कोई इस किस्म की अफवाह है रास्ते चलते किसी को कह सकते हैं, और ये बुढ़े बुढ़ियों पर ज़्यादा मुसीबत आ रही है, ये बुढ़िया बच्चा चोर है, ये बुढ़ा बच्चा चोर है, तो आप एक काम कीजिएगा, उसको घेर के खड़े हो जाइए, पुलिस को बुला लीजिए, अपने घर चले जाइए, किसी पर हाथ ना उठाइएगा, आपके हाथ दूसरों पर उठने के लिए नहीं बने, आपके हाथ दूसरों पर उस वक्त उठेंगे जब आप इमान ज़माना की ताइद में होंगे। आप वाहिद फ़िरका हैं, आप वाहिद फ़िरका हैं जिसके ऊपर जिहाद साकत किया गया गैर इमाम है। हमारे यहाँ जिहाद इबादत है मगर इस ज़माने में नहीं आए, इस ज़माने में अगर हम जिहाद की बात करें तो ये फसाद है, गैर मासूम को जिहाद का हुक्म देने का इख्तियार ही नहीं रखा गया, तो हम जब जिहादी हैं नहीं तो हम खा अपने को क्यों बदनाम करें, और हमारी वजह से खुदा न खास्ता आज़ादारी बदला हो, कि भाई ये हुसैन के आज़ादार हैं, एक मजलिस से दूसरी मजलिस में जाते हैं, एक जुलूस से दूसरे जुलूस में जाते हैं, रास्ता चलते को पकड़ के पीट देते हैं कि बच्चा चुराया था,
अच्छा भाई, अगर बच्चा खुदा ना खास्ता एक तो किसी का बच्चा चोरी नहीं, लेकिन अगर बच्चा चोरी हुआ तो भैया मेंबर से क्या दुआ होगी और नीचे से बैठे हुए आमीन कह कहेंगे? उसको डिस्कवर करना, उसको ढूंढना, उसको तलाश करना, किसी की तनख्वाहें तो पुलिस को मिल रही हैं, एडमिनिस्ट्रेटर को मिल रही हैं, उसमें हम आप क्या दखल दे सकते हैं? और अफवाह के ऊपर कंप्लेंट ना कीजिएगा कभी, ये सुन लीजिए, र्यूमर पर कंप्लेंट ना कीजिए। आपने मुझे फ़ोन किया मसलन कि फलां जगह के ऊपर ट्रैफिक जाम है, और मैंने कहीं ऊपर किसी ऑफिसर को फोन कर दिया, उसने पता चला मालूम कुछ नहीं है, तो आइंदा कोई सच्ची बात होगी तो आपकी वजह से अगर हम लोग झूठे बन गए जो आपकी बात ऊपर तक पहुँचाते हैं, तो फिर आपकी बात की कोई वक़्त नहीं रह जाएगी, फिर हमारे सच को भी झूठ समझा जाएगा। देखिए, मैं बीच बीच में मालूम नहीं कैसी तबीयत मैंने पाई है कि मैं हर वक्त आप लोगों की उसी तरह इस्लाह चाहता हूँ जैसे अपने बेटों की चाहता हूँ। मालूम नहीं मेरी ख़राबी है या खूबी है, मैं अपने बेटों को आप सबको ये चाहता हूँ कि आप सुधरे हुए शरीफ शहरियों के तौर पर हैं, आपकी शराफत और नेकी का एक रिकॉर्ड हो, किसी थाने के रजिस्टर नंबर 8 में आपका नाम न लिखा हो, कहीं आपका चालान ना हो, आप रॉन्ग ओवरटेक ना करें, आप बग़ैर हेलमेट के ना निकलें, आप कार में बैठें तो सीट बेल्ट बांध लें, तो क्या बुरी बात सोचता हूँ मैं आपके लिए? या आप पढ़ने लिखने पर ध्यान दें, अपनी तालीम को अच्छा करें, ज़्यादा वक्त आप अपनी तालीम पर खर्च करें। और मैं आज से आए गुजारिश करना चाहता हूँ, आज 7वीं मुहर्रम है, अगर याद रह जाए 24 घंटे में आधा घंटा निकाल लीजिए घड़ी देख के, 15 मिनट आपको जो ज़बान आती हो उसमें कुरान का तर्जमा मौजूद है, 15 मिनट कुरान का तर्जमा पढ़ लीजिए, 5-7 मिनट लजल बलागा का ट्रांसलेशन पढ़ लीजिए, और 5-7 मिनट सफ़े सज्जादिया का पढ़ लीजिए। उसको पढ़ के अंदाज़ा लगाइए कि हम कहाँ पाएँ कुरान हमें कैसा देखना चाहता है, हम कहाँ पाएँ अली हमको कैसा देखना चाहता है, हम कहाँ पाएँ हमारे चौथे इमाम हमको कैसा देखना चाहता है। अपना तज्जिया खुद कीजिए, अपना एनालिसिस खुद कीजिए, आप अपने इम्तिहान खुद दीजिए, दूसरों का गरेबान ना पकड़िए, अपनों पर खुद एतराज़ कीजिए। अपना एतराज़ पर आवाज़ें बुलंद करने की ज़रूरत नहीं, जब आपकी गलती सुधर जाएगी तो आप खुद कहेंगे कि मुझसे ये गलती होती थी, कुरान का, नहजुल बलागा का, सहीफ़े सज्जादिया का असर मुझ पर यह हुआ कि मैंने ये गलती अपनी सुधार ली। तो दूसरा सुनेगा वो सोचेगा हम भी पढ़ें कुरान, हम भी पढ़ें नहजुल बलागा। और आधा घंटा देखिए कोई अहमियत नहीं रखता, आधा घंटा तो आधे घंटे की खबर में 15-16 मिनट तो मेरे ख्याल में एडवर्टीजमेंट के निकल जाते हैं, सैमसंग आ रहा है और मालूम नहीं गैलेक्सी आ रहा है और क्या क्या दुनिया जहान के इश्तहार आते हैं कि नहीं आते हैं, टूरिज्म के न जाने कितने इश्तहार आते हैं। तो उसके बजाय अगर आप थोड़ा सा इतना वक्त खर्च कर लीजिए तो ये मैं असल में क्या आपसे कह रहा हूँ, मैं कह रहा हूँ जहाँ रोशनी है वहाँ तो है, एहतियात एक टार्च भी जेब में रखिए, जहाँ अंधेरा हो आप अपनी ज़ाती रोशनी से देख सकिए, आप नगर निगम के मोहताज क्यों बनिए? अगर इलेक्ट्रिक पोल पर बिजली नहीं आ रही है और स्ट्रीट लाइट नहीं जल रही है तो इसका मतलब ये क्या कि खुदा नगर कोई मुंह के बल गिर जाए, उनका अंधेरा था दिखाई नहीं दिया। अरे अंधेरा उनके लिए है जिनकी आंखों में नूर ना हो, अंधेरा उनके लिए है जिनकी जेब में टार्च रहने की सलाहियत ना हो, अंधेरा उनके लिए जो टार्च का बटन ना दबा सकते हो। आप थोड़े थोड़े मालूमात हासिल कीजिए, अगर आप 20-22 साल के सन से मालूमात हासिल कीजिएगा 45 साल के सन में आप आलिम दीन कहलाइएगा, आप हैं कहाँ पर, थोड़ा थोड़ा ज़खीरा होता चला जाता है। और देखिए, अगर आपको अपने को सही सुधारना है तो बड़े से बड़े खतीब, बड़े से बड़े मुकर्रर, बड़े बड़े से साहिबान कलम आपको कोई सुधार नहीं पाएगा। बात समझिए, अगर आपको सुधारना है तो आप अपने को खुद सुधार सकते हैं। और बेकार हम लोग अपना वक्त ज़ाया करते हैं, और मालूम है कि मजलिस जो है बुखरातियत का शिकार हो गई, उनका वो बैठे थे क़िबला काबा, उन्होंने बड़ा मुआवजा फरमाया और बहुत अच्छा लगा, 15 मिनट के बाद वो अच्छा ही दिमाग से निकल गई, क्योंकि मैं हर जगह अपने को आप पर मुसल्लत कर लूँ, मैं बड़ा मुक़द्दस हूँ, बड़ा नेकुमान होता, मैं पैदाइशी हाँ बालिग हूँ, पैदाइशी मुक़द्दस हूँ, मैं मुहर्रम में पैदा हुआ था तो पैदा होते ही मैं अलविदा पढ़ने लगा था और ताजिए के पीछे पीछे करबला तक गया था, मालूम होता है दफन कर दूँ कब्बे से उठ के। पागलपन है भैया, हम सब इंसान हैं, कोई ऐसा नहीं है जिससे ख़ता ना हुई, कोई ऐसा नहीं जिसको ख़ता का एहसास हो और उसका वो अपने को बेदार कर ले। और फिर हुसैन ये एक लफ्ज़ नहीं है, ये एक नाम नहीं है, बल्कि इस्लाह कायनात की एक अलामत है।
अगर सितारे अपनी जगह छोड़ दें तो हुसैन के नाम पर वापस आ जाएंगे, चांद की छाननी छिन जाए तो हुसैन का नाम ले तो रोशनी मिल जाएगी, सूरज की रोशनी छिन जाए हुसैन का नाम ले तो सूरज की रोशनी मिल जाएगी, फरिश्ता अपनी राह नहीं भूलता अगर तो हुसैन की राह याद होती। बस आइए, मैंने आपका बहुत वक्त लिया, आज आपका मैंने बहुत ही वक्त ज़ाया किया है, लेकिन ठीक है, आपने मुझे कबूल फरमा लिया है, आप मेरी बातें सुन रहे हैं, इंशाल्लाह कोशिश करूँगा कल और परसों कुछ आपकी खिदमत और अर्ज़ करूँ। लेकिन मैं आपसे एक बात कहना चाहता हूँ कि आप कल भी मेयार थे, आज भी मेयार हैं, आइंदा भी मेयार रहिएगा। जितना एतराज़ मैंने देखा है किताबों में मौजूद है, हुसैन के अज़ादारों पर हमेशा हुआ है, उतना किसी पर नहीं होता। तरावी पढ़ने वालों पर एतराज़ नहीं होता, नमाजियों पर एतराज़ नहीं होता, रोज़ेदारों पर एतराज़ नहीं होता, हाजियों पर कोई वो एतराज़ नहीं होता, एहराम बांधने वालों पर एतराज़ होता, काले कपड़े पहने एतराज़ों के दरवाजे खुल गए। ये बिदअतियाँ हैं, ये हराम काम अंजाम दे रहे हैं और ये हुसैन के कातिल हैं, अब ये पछता रहे हैं और ये अब रो रहे हैं। तो ऐसी बातें न कीजिए कि झूठ आपके ऊपर सच बन के चिपक जाए। हम हुसैन के कातिल हैं तो यजीद हमसे क्यों डरता है? हम हुसैन के कातिल हैं तो शिविर की माँ का दम हमसे क्यों निकलता है? हम यजीद के कातिल हैं तो इब्ने ज़ियाद की माँ बहनें हमको देख के क्यों भागती हैं? अरे भाई, हम हुसैन के कातिल हैं तो हमें यजीदी होना चाहिए, फिर हम एक यजीद हाउस बनाएं, वहाँ एक ताज रखें, एक तख्त रखें, शराब की बोतल रखें, जुए का सामान रखें और मुहर्रम का चांद देख के भी यजीदियत में आबादा हो जाए। ये आँखों में आंसू किसके आ रहे हैं? और कह तो सब रहे सैयदना हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को हम भी मानते, अबे रो क्यों नहीं रहा है बे? बे क्यों नहीं रो रहा है बे? मीर तकी मीर ने भी कहा है कि यूं पुकारे हैं मुझे कूचे जाना वाले, अबे ओ इधर आ चाक गरीबा वाले। अगर वो अदब है तो ये भी अदब है, अगर वो भी अदब है तो ये भी अदब है। उन्होंने कहा जी के मेंबर से अबे तबे कर रहे थे जी, जो अबे तबे के काबिल भी नहीं है उनसे बहुत तमीज से बोला तो अबे कह दिया। अब इससे ज्यादा घटिया लोग बोल नहीं सकता, ना मैं बोलूँगा ना आप सुनेंगे। और वो तो ऐसे कि सिवाय लान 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 यजीद, यजीद का तीन हर्फ लान, यजीद का बाप तीन हर्फ लान, यजीद का दादा तीन हर्फ लान। हाय हाय, मैं कुछ कह रहा रसूल नूर, अली नूर, सैयदा नूर, हसन नूर, हुसैन नूर। जहाँ नूर होता है जुल्मत छटती है, जब अंधेरा हटता है तो अपनी लानत में सिमटता है, और जब अंधेरा मुजस्सम हो जाता है तो यजीद बन जाता है, और जब नूर गदीर में मुकम्मल होता है तो कर्बला में हुसैन बन के नमूदार है। उस नूर नूर से दिलों की, रूहों की, किरदार की, जिंदगी की रोशनी लेने के लिए हम आते हैं। अब ये कि किसी को कभी कोई रोशनी मिल रही, किसी को मिल रही, तो देखिए इम्तिहान देने वालों का भी तो ये होता है। बहुत से लोग हैं मान लो कि चौथी क्लास में तीन तीन बार फेल हो रहे हैं, आठवीं क्लास में दो दो बार फेल हो रहे हैं, हाई स्कूल में चार चार बार फेल हो रहे हैं, इंटरमीडिएट में तीन तीन बार फेल हो रहे हैं, तो इसका बेहतर भी नहीं आदमी पढ़ाई छोड़ दे, फिर पढ़ते रहिए, कभी ना कभी तो दिमाग में बात बैठेगी, दिल में बात उतरेगी। तो ये तो ज़रूरी नहीं कि आप फर्स्ट अटैम्प्ट में सक्सेसफुल हो जाएँ, तो कोशिश करते रहिए। इंशाल्लाह देखिए आपसे पहले कुछ लोग जन्नत में गए हैं कि नहीं, इसी फर्सी अदा से उठ के, और नहीं गए तो आपने नमाज जनाजे में कैसे कह दिया कि हम इसके लिए खैर के अलावा कुछ नहीं जानते। तो इंशाल्लाह आपको भी जन्नत ही जाना है,
लेकिन उसके लिए थोड़ी सी कोशिश की ज़रूरत है। और सबसे बड़ी बात ये कि अपने गुनाहों को धोने और अपने आप को शफाफ रखने का तरीक़ा, वो चंद आंसू हैं जो खानवादा रिसालत के गम में बहती हैं। माफ़ कीजिएगा, हुसैन को रज़ी अल्लाह तआला अलैहि सलाम कहने वाले बहुत हैं। अब दुनिया में कोई खुल के यजीद का साथ नहीं देता, क्योंकि यजीद का साथ दे के अपने गले में कोई ज़िल्लत का तौक नहीं डालना चाहता। हुसैन का नाम सबके लिए एक बहाना बन गया है इज्जत पाने का। आपकी जिम्मेदारी है। देखिए, अभी आपने देखा होगा प्राइम मिनिस्टर और कई बड़े लीडर्स तकरीरें कर रहे थे, वो कहीं अजान होने लगती थी लोग चुप हो जाते थे, ये अल्लाह को नहीं मानते हैं, लेकिन अजान के नाम पर चुप हो जाते थे, अच्छा लगता था हमें भी आपको भी। कभी गैर मजहब के हैं मगर अजान का इतना एहतराम है कि अल्लाह का नाम लिया जा रहा है तो चुप हो गए। किसी का हुसैन के मामले में चुप हो जाना और आपका बोलना, दोनों बराबर हैं। दूसरा चुप हो जाएगा अलैहिस्सलाम कह के, आप रोएंगे, फजाइल में आप नारे हैदरी बुलंद करेंगे, मसाइब में रोने की आवाज़ बुलंद होगी। और आज क्यों ना रोएं आप, साथी मुहर्रम का सूरज भी करबला पहुंच गया है, यहाँ अब करबला के करीब होगा, अभी करबला में तो धूप निकली हुई होगी, लेकिन साथी मुहर्रम की धूप है करबला में। 1400 बरस पहले करबला में ये धूप थी, और इस धूप में बच्चे खाली क्यूजे हाथों में लिए एक खैमे से दूसरे खैमे में जा रहे थे, अल आतश को खत खतल आना। और फिर एक मंजरनामा सुबह आशूर को अभरता है, दो सगी बहनें हैं, सुनिए जनाब मुख्तार की चचादाद भाई की दो बेटियां, एक इमाम हसन की बेवा जनाब उम्मे फरवा और दूसरी इमाम हुसैन की जौजा जनाब लखबर की माँ जनाब उम्मे लैला। ये याद रखना बेटो, बच्चों याद रखना, ये दोनों सगी बहनें हैं, ये जनाब मुख्तार सकफ़ी के सगे चचाजाद भाई की बेटियाँ हैं दोनों, एक इमाम हसन की जौजा जो बेवा हो गई, एक इमाम हुसैन की जौजा जनाब उम्मे लैला जिनका 18 बरस का अली अकबर कुर्बान हुआ। ये ख़ानदान बनी हाशिम के नहीं हैं, ये ख़ानदान रिसालत के नहीं हैं, जनाब मुख्तार सकफ़ी का ख़ानदान अलग है, ख़ानदान बनी हाशिम, लेकिन इनका जज्बा देखिए। उधर लैला ने अली अकबर से कहा कि क्या मुझे रोज़े महशर जनाब सीदा के सामने शर्मिंदा करोगे, और इधर जनाब उम्मे फरवा कर रही हैं अपने यतीम बेटे से का चचा इजाज़त नहीं दे रहे, कहा देखो तुम्हारी बात टालते नहीं हैं, अगर एक बात आका अब्बास कहेंगे, एक फरमाइश अली अकबर करेंगे, ओनो मोहम्मद भी कुछ कहते हैं, भांजों को बहुत चाहते हैं, लेकिन तुम्हारा इतना ध्यान रखते हैं तुम्हारी बात नहीं टालते, तुम इजाज़त लेने ले लो और जाओ और क़ुरबान हो जाओ। बच्चा फिर आके चचा की गोद, बेटा 13 साल का सिन, चचा इजाज़त देती है, बेटा कैसे इजाज़त दे दूँ, तुम मेरे भाई की निशानी हो। एक अकेले खेमे में जाके बैठ के रोने लगे, रोते रोते ध्यान आया कि जिस दिन बाबा इस दुनिया से जा रहे थे उससे पहले एक रात में उन्होंने मेरे बाजू पे एक तावीज़ बांधा था, कहा था कासिम किसी मुसीबत में बांधा तो तावीज़ खोल के देख लें, आपने सुबह जब तक मैं सुनूँ मसाइब सुने, आप बहुत रोए हैं, चंद आंसू यहाँ भी बहा लीजिए और मेरी कोताहियों को माफ़ कर दीजिएगा, मेरे सीने में दम नहीं है, अब इतने सकत और सलाहियत नहीं, आप बहुत साथ दे रहे हैं मेरा, मैं आपका एहसानमंद हूँ, आपका शुक्रगुजार हूँ, और ये इसलिए भी पढ़ूँ कि हो सकता है आइंदा साल मैं आपको दिखाई ना दूँ, इस दुनिया में न रहूँ, ये रहूँ तो अब निकलना और मसला हुआ जा रहा है मेरे लिए। दूसरी एक गुजारिश हाथ जोड़ के साथी मोहर में मसाब के दौरान कर रहा हूँ, अब मुझे गुनाहगार न कीजिएगा, लखनऊ के मसाइब के दौरान किसी की सलामती, सब आपको सलामत रहें आप आजादार, और सबकी माओं की गोदियाँ आबाद रहें, सुहाग बरकरार रहें, गोदियों के बच्चे सलामत हैं, जवान हों। और दूसरी गुजारिश ये कि अब जो सालाना मजलिस हैं उनके याद करके वादे ना लीजिए, 8वीं रबीउल अव्वल तक, बाहर के लोग भी परेशान कर रहे हैं, मकामी लोग भी परेशान कर रहे हैं, अब मैं
माँ फरमाइएगा नहीं आप मुझ में सकते, गुनाहगार न कीजिए। अगर रस्म अदा कर रहे हैं तो उसको छोड़ दिए कि रस्म अदा कर रहे हैं। अब नहीं है आदमी में वजूद में उसका दम नहीं है तो उसको यानी खुद आप डिस्टर्ब हो रहे हैं। और खैर ये बात मैंने जुमले मुतरजा तालक चार कर दी। अब आप मुलाजा फरमाए कि जनाब कासिम ने तावीज़ खोला, उसमें लिखा था कि ये तहरीर रोज़े आशूर काम आएगी। मेरा भाई इतना आधा में तनाव होगा, मैं नहीं होगा, तुम्हारी रगों में मेरा खून दौड़ रहा है, मेरी तरफ से कुर्बानी दे के मेरी रूह को सुरखरू करना, अपनी माँ को सुरखरू करना। दौड़ते हुए इमाम हुसैन के खेमे में दाखिल हुए, आंखों में आंसू होंठों पर हंसी, क्या मेरे बच्चे गले में बाहर डाल दी, हाथ में कागज, क्या है कासिम चचा बाबा का वसीयतनामा लाया। दोनों इतना रोए कि गश आ गए। कासिम के जिस्म के मुताबिक जिरह न थी, एक रेशमी कुर्ता पहनाया गया, छोटी सी तलवार कमर में बांधी गई, गोद में उठा के बच्चे को घोड़ी पर सवार किया गया। घोड़े पर सवार होकर बच्चा मैदान में जाने लगा तो कहने लगा चचा मैंने चचा अब्बास से तलवार चलाना सीखी है, चचा अब्बास ने दादा अली से सीखा था, ये देखते रहिएगा मैं जो वार करूँ उसकी दाद दीजिएगा। क्या बिस्मिल्लाह कासिम आगे बढ़ो, हर जगह शामी का सामना हुआ, चेहरे का रंग तकैर सब आप जानते हैं। फिर एक दफ़ा कासिम की आवाज़ आई, या अम्मा अदरक ली, ये चचा मेरी मदद कीजिए, मजलिस खत्म कर रहा हूँ। इधर से हुसैन ने कहा अब्बास अली अकबर चलो, हमारा कासिम दुश्मनों में गिर गया है, नजर नहीं आ रहा। इधर हुसैन चले छोड़ दे यतीम को, जालिम को छोड़ दे यतीम को। उधर अर्दा के शामी बंदा से पड़ी कातिल कासिम पर, हुसैन ने कहा देखो ये हुसैन के कातिल अब्बास अली अकबर, चलो तेजी से आगे बढ़े। उधर जालिम कातिल कासिम को बचाना चाहते थे। इस आलम में ये हुआ कि बच्चा घोड़े से जमीन पकड़ गया, तो मजलिस मुकम्मल हो गई। इधर के घोड़े उतार, उधर के घोड़े बीच में कासिम घोड़ा की चाप में जिंदा कासिम बाबर, ए चचा या अम्मा। बस सुनिए मजलिस मुकम्मल हो गई। जब कासिम गए तो गोद में उठा के घोड़े पर सवार किए गए, जब कासिम की लाश आई हुसैन ने सीने से लगाया, पैर जमीन पर खाते थे, बच्चे की हड्डियाँ इस तरह टूट गई थी और इस तरह कासिम की खत्म हो गया था। ये कासिम की लाश, ये अल्लाह अल्लाह बोलना।